हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको विंटर्स के लिए एक स्पेशल टी मसाला बताऊंगी जो मेरी एक सीक्रेट रेसिपी है। ये है दालचीनी, बड़ी इलायची, काली मिर्च, लौंग और छोटी इलायची। इन सबको हम मिक्सर में ऐड कर देंगे। ग्राइंड करने के बाद ये एक ऐसा सूखा मसाला बन जाएगा जिसको एक चाय के लिए चुटकी भर डालेंगे सिर्फ, और फिर सब आपको आवाज देंगे, चाय बनाओ रे।